अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे फिट फाट होंगे मम्बाट होंगे चलते हैं अपने चूज़ों -अप के सेटअप के अंदर और देखते हैं क्या सूरत हाल है और माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन एक्टिव चूज़े आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों एक दिन के चूज़े की केयर कैसे करनी है आपने और उसको क्या खाने को देना है और आपने अपनी जगह का सेटअप कैसे बनाना है सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये मेरे पास वन फिफ्टी नाइन सिक्स हैं एक सौ पचास चूज़ें हैं माशाल्लाह से और आज इनको तीसरा दिन है तीन दिन कई हो चुके हैं और इनके पर भी निकलना शुरू हो चुके हैं कुछ के और माशाल्लाह से सब के सब अलाइव हैं कोई सारे ही जिंदा हैं कोई भी एक भी अभी तक मोटैलिटी नहीं आई पहले दो हफ्ते बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं मोटैलिटी इनमें आती है चूज़ा कमज़ोर होता है सर्दी गर्मी बर्दाश्त करने की सलाहियत भी नहीं होती उसमें और उसमें पोटा भी उसका ठीक से काम नहीं करता कमज़ोर होने की वजह से तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आपने इनकी केयर कैसे करनी है ये चूज़ा दोस्तों मुझे मिला है पैंसठ रुपये का एक चूज़ा नवंबर अभी ये सितंबर चल रहा है सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी इन चार माह में हमारे एरिया में तो चूज़ा नहीं निकलता हैचरी से ना किसी शॉप से मिलता है हो सकता है पूरे पाकिस्तान में यही रूल हो इस चीज़ का मुझे आइडिया नहीं है बहरहाल मैंने जहाँ से भी पता कि उनका जी चूज़ा आगे नेक्स्ट जो है वो आना बंद हो जाना है नेक्स्ट चूज़ा नहीं आना अब जनवरी शदीद सर्दी की वजह से वो चूज़ा नहीं डालते और नहीं हैचिंग होती अंडों की तो उसके बाद होती है जनवरी फरवरी जनवरी के एंड में या फरवरी के स्टार्ट में जो है चूजे दोबारा से आना शुरू हो जाते हैं जो कि फिर आ, तीन सौ ग्राम का चूज़ा आपने देखा होगा अप्रैल मई जून जुलाई में आपको मिलता है नज़र आता है और सर्दियों में वो फिर तैयार हो जाता है अब बात करते हैं कि एक दिन के चूज़े की केयर कैसे करनी है दोस्तों एक दिन का चूज़ा जो होता है ये बहुत ही सेंसिटिव होता है इसको सर्दी भी बहुत ज़्यादा जल्दी लगती है और गर्मी भी जो आजकल का मौसम है ये बिल्कुल नॉर्मल है इनके लिए आपको ना इनको कोई ढापने की ज़रूरत है ना इनको जो है पंखा लगाने की ज़रूरत है बिल्कुल रूम टम्परेचर ही इनके लिए बेहतरीन है रात के टाइम थोड़ा सा इनके लिए मसला हो सकता है अब मेरा सेटअप आप देखें माशाल्लाह से ऊपर से बंद है ठीक है और ये मैंने दीवारें खुद बंद की हुई हैं वैसे तो है पक्की सीमेंट वाली चनाई है लेकिन मैंने यहाँ मिट्टी ऊपर खुद मली है ताकि कीड़े वगैरह चिचड़ जिसे हम कहते हैं वो नहीं पड़े वो सुराखों में घुस जाते हैं और फिर इनको लगते हैं इसके लिए हिफाजत के लिए मैंने दूसरा ये गर्मियों में कच्चा कमरा जो होता है गर्मियों में ठंडा और सर्दियों में गर्म भी हो जाता है इसलिए भी मैंने मट्टी यहाँ पर देसी माहौल देने के लिए मिट्टी से मट्टी के ऊपर जो है ना लपाई की हुई है नीचे जगह मट्टी रख जो नीचे जो जगह है वो भी आपने जो रखनी है कच्ची रखनी है अगर आपने चूजे पालने हैं अच्छे तरीके से बेहतर ग्रोथ के लिए कच्ची जगह रखें और इसके ऊपर चावलों का छिलका तूड़ी या तो वगैरह का इस्तेमाल करें इससे भी ग्रोथ अच्छी होती है एक दिन के चूज़े को आपने कुछ खाने कुछ खाने पीने को नहीं देना एक दिन का चूज़ा जो होता है उसके जब वो अंडे से निकलता है उसके पोटे के अंदर ही जर्दी में से कुछ बाक़यात होती हैं जिसकी वजह से वो ज़िंदा रह सकता है ड्रना और अच्छा खेल रहा है मिट्टी में वो देखे ना कैसे इन्जॉय कर रहे हैं मिट्टी में खुद ही तो एक दिन के चूज़े को आपने ग्लूकोज़ का पानी उनको पिला देना ग्लूकोज़ वाला पानी बस और कुछ नहीं करना कोई दाना कोई रोटी कोई बाजरा कोई गंदम का दलिया कोई अपनी स्कीम आपने नहीं लड़ानी दूसरी चीज़ जो आपने ख्याल रखनी है उनका टेम्परेचर और तीसरी चीज़ आपने लाइट उनकी रात के टाइम बंद नहीं करनी ये छोटा चूज़ है इसमें बार बार उठ के खाना पीना है बार बार खाना पीना है और आपने एक चीज़ कंफर्म कर लेनी है अगर आपने ज़्यादा तदाद में लेने जैसे मैं पालता हूँ पचास सौ एक सौ पचास इस तरह से तो आपने कंफर्म कर लेना है कि इनकी वैक्सीनेशन हुई है फर्स्ट डे में जो हैचरी से ही होती है वैक्सीनेटेड चूज़ा ए ग्रेड का चूज़ा लेना है आपने इनमें ए बी सी तीन तरह के ग्रेड आते हैं ए ग्रेड का चूज़ा हेल्दी बड़ा और एक्टिव होता है शुरू से ही सी ग्रेड का चूज़ा जो है उसकी मोटैलिटी ज़्यादा आती है वो जल्दी रिकवर नहीं करता और वो कमी छः सात माह में भी पूरी नहीं होती उनकी ठीक है तो वो यानी कि नुकसान देता है आपको आपने ग्रेड का चूज़ा लेना है पहले दिन लाइट जला के रखनी है रात को भी पहले दिन नहीं बल्कि पहले चार से पाँच दिन उसकी वजह कि ये जब सोते हैं अंधेरा होता है एक दूसरे के ऊपर आ जाते हैं नीचे वाले चूज़ों का सांस सांसमंद होता है दूसरा रात ये लगातार भूखे नहीं रह सकते जब रोशनी होगी चले फिरेंगे रात को खाएंगे पियएंगे बार बार जैसे एक छोटा बच्चा होता है वो रात को पाँच छः दफ़ा उठता है मदर फीड करता है फिर वो जो है फलता है आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे बड़ा होता जाता है फिर वो पूरी पूरी रात सोने लग जाता है इसी तरह इनका हिस्सा अभी इन्होंने रात को दिन को बार बार थोड़ा थोड़ा खाना पीना थोड़ा थोड़ा खाना पीना करना ही करना है इसलिए आपने लाइट जला के रखनी है क्योंकि इनको रात को तो नज़र आता नहीं रात को जब इन्हें नज़र आएगी फीड नज़र आएगी पानी नजर आएगा तो ये पीएँगे ठीक है तो ये इस तरह से आपने इनके पहले दिन की केयर करी सेकेंड डे में खाने को आपने फिर देना स्टार्ट कर देना है सेकेंड डे आपने फ़र्स्ट डे आप या तो ग्लूकोज वाला पानी दें या आप गुड़ वाला पानी दे दें वो आपकी अपनी मर्ज़ी गुड़ वाले पानी का तरह और बेहतर रिजल्ट हो जाता है कि इनका पोटा साफ़ हो जाता है एक दफ़ा वो मुनासब मकदार में देना है आपने उसके बाद उठा लेना है क्योंकि उससे इनको मोशन लगते हैं और कमज़ोर चूजे का नुकसान भी हो सकता है सेकेंड डे आपने इनको फीड देनी है स्टार्टर फीड ये इस टाइम सामने पड़ी हुई है ये फीड खा भी नहीं ये चूजे आप देख सकते हैं ये देखें स्टार्टर फीड के नाम से फीड आती है बिल्कुल छोटा दाना होता है अगर आपको लगे इसमें भी अभी बड़ा दाना आपको नजर आ रहा होगा मोटा तो आपने उसको खुद पीस लेना है और शुरू के दिनों में अगर हम खुराक की बात करें कि एक चूज़े की एक दिन की खुराक हमें कैसे पता चलेगा कि एक सौ पचास चूजें हैं तो हम इनको कितना खाना दें तो एक चूज़ा पूरे दिन के अंदर खुराक जो है वो खाता है पहले हफ्ते के अंदर अगर हम बात करें बारह से लेकर अठारह या उन्नीस ग्राम बीस ग्राम तक बारह पंद्रह अठारह हर चूज़े के डिफरेंट है एवरेज हम बात करें तो पंद्रह ग्राम उसने पूरे दिन में एक चूज़े ने खानी है आप पंद्रह को ज़रब दे लें एक सौ पचास से जितने ग्राम बनेंगे उसको के जी के अंदर कन्वर्ट कर लें दो किलो एक किलो जितना भी है अभी मैं आपको अंदाज़ा बता दूँ तो ये एक सौ पचास हैं तो तकरीबन एक किलो सवा किलो सारे मिल के सिर्फ़ इतनी खुराक खा रहे हैं एक किलो डेढ़ किलो सवा किलो यहाँ तक खुराक खा लें खुराक हर टाइम इनके सामने मैसर रखें ताकि जब दिल करें ये खा लें इसी तरह पानी भी हर टाइम इनके पास अवेलेबल हो हर टाइम पानी मौजूद होना चाहिए साफ़ पानी हो और तीसरे से चौथे दिन से आप मल्टी विटामिन का इस्तेमाल शुरू करवा दें पानी के अंदर एक पानी साफ़ दें एक पानी मल्टी विटामिन वाला पहले पंद्रह दिन आपने फीड के अलावा इनको कोई खुराक नहीं देनी बेशक आप देसी तरीके से भी पालना चाहते हैं तो पहले पंद्रह दिन आपने इनको फीड ही देनी है और कुछ नहीं देना फीड और पानी हर टाइम मयसर हो और बाकी इनका सर्दी गर्मी का ख्याल रखना है एक दूसरे के ऊपर ना है पहला पूरे चार से पाँच दिन आपने लाइट जो है ऑन रखनी है सातवें दिन आपने इनकी एक वैक्सीनेशन करनी है एंडी लिसोटा एंडी लिसोटा की वैक्सीनेशन मैं करूँगा मैंने डॉक्टर साहब को कॉल की थी वो कह रहे थे मैं जैसे ही फ्री हुआ तो मैं आपके पास डॉक्टर फैसल है उनका नाम कुल ही हमारे फैमिली फ्रेंड है वो कह रहे थे मेरा जब टाइम लगा तो मैं इन ज़रूर आऊँगा और विज़िट करूंगा आपके चूज़े भी देख के जाऊंगा क्या हिसाब है उनका ग्रोथ के हिसाब से भी आपको टिप्स दूंगा वही टिप्स मैं आपके साथ इसी यूट्यूब चैनल पर शेयर करूंगा तो वैक्सीनेशन भी मैं वैक्सीनेशन अब दो तीन तरीके से होती है एंटी डिसोटा की जो सातवें दिन अक्सर लोग करते हैं वो अब आपको मैंने बताया कि पहले दिन आपने कुछ नहीं देना दूसरे दिन से आपने फीड स्टार्ट करवानी है स्टार्टर फीड जो होती है वो सातवें दिन तक आपने वो दस दस पंद्रह दिन वही चलाता हैं उसमें और कोई कुछ नहीं करना आपने पाँचवें छठे दिन आपने अगर आपको लगे कि आपके चूजे की बिट बंद हो रही है वो नाकस फीड की वजह से भी हो सकती है पानी कम पीने की वजह से भी हो सकती है कॉन्स्टिपेशन जिसे हम कब्ज़ कहते हैं उन कब्ज़ का मसला होता है छोटे चूजे को बहुत ज़्यादा कॉमन है ये बड़ी आम बीमारी है इनकी बड़ी मुश्किल ये बिट करते हैं फिर और इनके पीछे जो है बिट चिपक जाती है उसका इलाज भी है कि वो चिपकी हुई है उसको आप नरम रुई या कपड़ा लेकर नीम गरम पानी से उसको साफ़ कर लें और उसको जो है उसके थोड़ा सा पीछे एन जो है जहाँ से बिटनी तो इसको हल्का सा दबा दें ताकि अगर अंदर कोई गंद है तो वो बाहर आ जाए उसके बाद उसे छोड़ दें और सारे चूज़ों को एक दफ़ा आप दोबारा से पाँच या छठे दिन गुड़ वाला पानी एक दफ़ा पिला दें गुड़ वाला पानी इनके पोटे की सफाई करता है या डिवर्मिंग मेडिसन मिल जाती है मेडिसिन वाले तरीके से आपने इलाज करना है तो आप वो कर लें उससे फिर इनका वाला मसला बंद हो जाएगा जो दो चार इफेक्ट हुए हैं वही होंगे बाकी सारे दोबारा से सेट हो जाएंगे वो एक निशानी होती है आपने गौर करना होता कि एक है कि चूसरा एक्टिव खड़ा है आंखें बंद तो नहीं है खेल कूद रहा है ये चीज़ें गौर करने वाली होती हैं फीड हर टाइम रहनी है, है। सातवें दिन आपने वैक्सीनेशन करनी है दोबारा से सातवें के बाद जो दोबारा वैक्सीनेशन है वो मैं इसी यूट्यूब चैनल पर आपको गाइड करूँगा और इनका प्रॉफिट और लॉस भी इसी चैनल पर आपके साथ शेयर किया जाएगा अल्लाह ये सारे के सारे पास दें हमारी तो यही दुआ है आपसे भी यही दुआ है आपकी गाइडलाइन भी दरकार रहेगी जो नॉलेज मुझे है मैं आपको देता रहूँगा जो आप गाइड कर सकते हैं आप मुझे इसी चैनल पर कमेंट सेक्शन में लाजमी गाइड कीजिएगा मिलते हैं इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़